हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ नंदीश कुमार गुप्ता एंड आई एम वर्किंग इन अ पावर प्लांट लास्ट 3 इयर्स एंड आई एम गोइंग टू स्टार्ट अ सब्जेक्ट पावर प्लांट फॉर गेट एंड इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशंस एंड द होल पावर प्लांट इज़ डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स। द फर्स्ट पार्ट व्हिच इज़ ए फॉर गेट एग्जामिनेशंस ओनली एंड द सेकेंड पार्ट इज़ ओनली फॉर इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशंस। The first parts, in first parts we are going to cover a topic like gas turbine power plant which is based on Brayton cycle and vapor power cycle which is based on Rankine cycle and third topic is reciprocating compressor and fourth topic is centrifugal and axial flow compressors and fifth topic is nozzle and diffuser. इसमें only basic introduction is given. And the sixth topic is steam turbine impulse and reaction turbine. And the part B, which is only for engineering service examinations, we are going to cover seven topic boiler. Boiler in boiler we are going to discuss fire tube boiler and water tube boilers. And eighth topic is boiler mounting and accessories. And ninth topic is power plant overview and different cycles like steam feed water cycle, steam cycle, flue gas cycle. These are going to discuss in power plant overview and different cycles and different power plant component like deaerator, electrostatic precipitator, air ejector, generator, cooling tower, air preheater, condenser and like high pressure boilers like Lamont boiler, Loeffler boiler, Benson boiler, Bellox boiler and 12th topic is chimney or draft and the 13th topic is turbine governing, throttle governing and nozzle governing. These topics we are going to cover in this syllabus. And let's start the first lecture on gas turbine power plant which is first lecture is 1A. इसमें वी आर गोइंग टू डिस्कस द फर्स्ट लेक्चर ऑन गैस टरबाइन पावर प्लांट 1A. लेट्स स्टार्ट. पावर प्लांट व्हिच इज बेस्ड ऑन थर्मोडायनेमिक साइकिल्स. साइकिल्स आर ऑफ टू टाइप्स. द फर्स्ट साइकिल इज पावर साइकिल एंड द सेकेंड साइकिल टाइप ऑफ साइकिल इज रेफ्रिजरेशन साइकिल. इन पावर साइकिल वी ऑब्टेन्ड सम वर्क and in refrigeration cycle we have to do some work. And power cycle is a clockwise cycle on PB and TS diagram and these are anti-clockwise cycles on PB and TS diagram. Power cycle mein we are going to calculate efficiency and in refrigeration cycle we are going to calculate COP called coefficient of performance. And in power cycle the internal fluid energy is always decreases and in refrigeration cycle internal fluid energy is always increases because heat is added in the evaporator to cool the space. And the second type of cycle is thermodynamic cycle is open cycle and closed cycle. In open cycle for every cycle new working substance is admitted and it is not recirculated and in closed cycle same working substance is recirculated again and again. And the third type of classification is thermodynamic cycle, gas cycle and vapor cycle. In gas cycle is Brayton cycle and vapor cycle is Rankine cycle. And gas cycle working substance remains in a single gaseous phase throughout the cycle and in vapor cycle working substance remains in liquid phase for the half of cycle and in vapor phase for the next half of cycle. Let's start steam classification. There are three types of power plant. First is steam power plant and second is gas power plant and third is IC engine power plant. Steam power plant is based on Rankine cycle, gas power plant is based on Brayton cycle and IC engine power plant is based on diesel cycle, petrol cycle and dual cycle. And the fuel which we are going to use in steam power plant, in steam power plant fuel is coal, high speed diesel, HFO, heavy fluid oil, LDO, light diesel oil,
ये सब हम रैंकाइन साइकिल स्टीम पावर प्लांट में यूज करते हैं एज ए फ्यूल। ये ऑयल्स जो कोल जो है वो कंटिन्यूअस यूज होता है, एंड ये HFO LDO ये ऑयल्स जो हैं वो जितने भी हैवी फ्लूड ऑयल लाइट डीजल ऑयल दीज ऑयल्स आर यूज एट द टाइम ऑफ लाइट अप एंड इन एनी एबनॉर्मल कंडीशंस। एंड इन गैस पावर प्लांट व्हिच इज बेस्ड ऑन ब्रेटन साइकिल वी यूज नेचुरल गैस लाइक मेथेन इथेन एक्सेट्रा, ये सब यूज करते हैं। एंड इन IC इंजन पावर प्लांट्स व्हिच इज बेस्ड ऑन डीजल साइकिल पेट्रोल साइकिल डुअल साइकिल वी आर गोइंग टू यूज डीजल पेट्रोल केरोसिन एज ए फ्यूल। एंड इन स्टीम पावर प्लांट द मैक्सिमम टेम्परेचर इज 620 डिग्री सेल्सियस। एंड इन नेचुरल गैस गैस व्हिच इज बेस्ड ऑन गैस पावर प्लांट द मैक्सिमम टेम्परेचर इज 1300 डिग्री सेल्सियस। इन IC इंजन पावर प्लांट IC इंजन पेट्रोल इंजन डीजल इंजन जो है ये सब 2500 डिग्री सेल्सियस मैक्सिमम टेम्परेचर। अगर हम बात करें वेट टू पावर रेशियो, तो 1 किलोवाट पावर के का अगर हमको स्टीम पावर प्लांट बनाना है तो उसके लिए 55 kg आता है वेट, और इसके लिए 20 kg आता है गैस पावर प्लांट में, एंड स्टीम पावर प्लांट IC इंजन में 115 kg पर किलोवाट। तो वेट टू पावर रेशियो जो है वो गैस टरबाइन पावर प्लांट का सबसे कम है। वेट टू पावर रेशियो गैस टरबाइन पावर प्लांट का बहुत ही कम है। और अगर बात करें प्रेशर रेशियो का, तो सबसे ज़्यादा प्रेशर रेशियो होता है स्टीम पावर प्लांट में। पी मैक्स अपन पिन का बात करें प्रेशर रेशियो, तो वो होता है 180 से 300, और गैस टरबाइन पावर प्लांट में 10 to 15, एंड IC इंजन में 15 से 25, 15 to 25। अगर बात करें थर्मल इफिशियंसी की, तो थर्मल इफिशियंसी जो होती है वो 34% के आसपास होती है, 33-34% स्टीम पावर प्लांट की। और वही गैस पावर प्लांट की इफिशियंसी सबसे कम होती है, वो होती है 22-25%। एंड IC इंजन की पावर प्लांट की इफिशियंसी होती है जो गैस पावर प्लांट से ज़्यादा होती है, वो होती है 25-32%। अगर बात करें पॉल्यूशन की, तो सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन जो हमारा करता है वो करता है स्टीम पावर प्लांट सबसे ज्यादा पॉल्यूशन करता है। इट्स सच टाइप ऑफ पॉल्यूशन नाम्स के कारण ही NTPC लाइक बदरपुर व्हिच इज बीइंग क्लोज्ड। तो ये स्टीम पावर प्लांट जो है वो बहुत ही ज्यादा पॉल्यूशन करता है, हाईएस्ट है। और सबसे लोएस्ट पॉल्यूशन का बात करें तो वो है गैस टरबाइन पावर प्लांट, और मीडियम में बात करें तो आता है हमारा IC इंजन पावर प्लांट। और अगर हमको इंस्टॉलेशन पीरियड की बात करनी है, तो इंस्टॉलेशन पीरियड अगर हमको 200 मेगावाट का प्लांट लगाना है, तो उसके लिए स्टीम पावर प्लांट लगाने के लिए 3 to 4 ईयर के करीब, 3.5 to 4 ईयर के करीब का टाइम, अप्रॉक्सीमेट 3.5 to 4 ईयर्स टाइम लगते हैं 200 मेगावाट का स्टीम पावर प्लांट इंस्टॉल करने के लिए। अगर बात करें गैस टरबाइन पावर प्लांट को इंस्टॉल करने की बात करें, तो 2 to 3 ईयर फॉर अप्रॉक्सीमेट 2 to 3 ईयर टाइम इंस्टॉलेशन पीरियड लगता है फॉर 200 मेगावाट। एंड IC इंजन का पावर प्लांट की बात करें, तो 1 से 3 मंथ, 1 से 2 मेगावाट का अगर हमको IC इंजन का पावर प्लांट बनाना है, तो 1 से 3 मंथ के करीब लगता है टाइम। अच्छा, बात करते हैं कि एक होता है बेस लोड, एक होता है पीक लोड। बेस लोड क्या होता है कि जैसे हम कोई पूरे जैसे समर में क्या होता है, सुबह के टाइम जो है वो ठंडा रहता है, इन द मेन टाइम दोपहर में जो है वो गर्मी बहुत बढ़ जाती है। तो जिससे क्या होता है, वी हैव टू रन वेरियस ACs वगैरह रन करने लगते हो, तो पावर का डिमांड बढ़ जाता है। लेकिन अगर बात करें तो इसमें क्या होता है, दोपहर में पावर की डिमांड बढ़ गई तो वहां पे कुछ पीक लोड आ गया। बाकी टाइम पे क्या है, हमें क्या है, लाइट जल रही है थोड़ा थोड़ा, तो उसके बाद बेस, तो बेस लोड जो होता है वो कांस्टेंट होता है थ्रू आउट, उसे बोलते हैं बेस लोड प्लांट। लाइक स्टीम पावर प्लांट जो होता है बेस लोड पावर प्लांट है, और बीच में कभी जहां पीक लोड आता है वो, उसके लिए हम लोग गैस पावर प्लांट और हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट स्टार्ट करते हैं।
पर थोड़े समय के लिए 6 to 11 हमको चलाना है। तो इसके लिए हम लोग गैस पावर प्लांट या हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट इंस्टॉल करते हैं, लेकिन बेस लोड के लिए कंटिन्यूअस डिमांड है अगर, तो स्टीम पावर प्लांट का यूज करते हैं। लेट्स स्टार्ट ब्रेटन साइकिल, ब्रेटन गैस टरबाइन पावर प्लांट। अब बात स्टार्ट करते हैं गैस टरबाइन पावर प्लांट। गैस टरबाइन पावर प्लांट जो है वो ब्रेटन साइकिल पे बेस्ड है। गैस टरबाइन पावर प्लांट जो है वो ब्रेटन साइकिल पे बेस्ड है। और अगर बात करें कि गैस ब्रेटन साइकिल की, तो ब्रेटन साइकिल जो है एक प्रैक्टिकल वर्किंग साइकिल है फॉर गैस टरबाइन पावर प्लांट। इसमें चार प्रोसेसेस होते हैं। गैस टरबाइन पावर प्लांट में चार प्रोसेसेस होते हैं। फर्स्ट प्रोसेस जो होता है वो, इसमें पहले तो समझिए कितने कंपोनेंट क्या क्या लगाते हैं। एक कंप्रेसर लगा होता है, एक टरबाइन होता है, एक कंबशन चैम्बर होता है, और ये है ओपन साइकिल ब्रेटन साइकिल। अगर बात करें कि क्लोज्ड में, तो यहाँ पे हमको एक हीट एक्सचेंजर लगाना पड़ता है और एक इंटरकूलर यहाँ पे हमको इंस्टॉल करना पड़ता है। बाकी कंप्रेसर टरबाइन ये सब रहता है। 98% जो है वो यही यूज किया जाता है बिकॉज ऑफ लेस वेट। ओपन साइकिल गैस टरबाइन पावर प्लांट इज 98% यही यूज किया जाता है बिकॉज ऑफ लेस वेट। और गैस टरबाइन साइकिल जो है वो, ब्रेटन साइकिल जो है वो प्रैक्टिकल वर्किंग साइकिल है फॉर गैस टरबाइन पावर प्लांट। इट कंसिस्ट ऑफ 4 प्रोसेसेस। इसमें चार प्रोसेसेस होते हैं। फर्स्ट प्रोसेस जो होता है वो वन से टू होता है जो प्रोसेस होता है, वो उसको बोलते हैं रिवर्सिबल एडियाबैटिक कंप्रेशन ऑफ एयर, रिवर्सिबल एडियाबैटिक कंप्रेशन ऑफ एयर। यहाँ पे क्या होता है, लोअर प्रेशर टू हाई प्रेशर इन कंप्रेशर। यहाँ पे लो प्रेशर एयर को हम लोग हाई प्रेशर एयर पे कंप्रेस करते हैं जो है। तो इसमें किस टाइप का कंप्रेशर यूज किया जाता है, यहाँ पे एक्सियल और सेंट्रीफ्यूगल एक्सियल या फिर सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर का यूज करते हैं। यहाँ पे रिसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर यूज नहीं किया जाता है। तो पहले याद रखिए कि ब्रेटन साइकिल में कैसा कंप्रेसर यूज किया जाता है, सेंट्रीफ्यूगल और एक्सियल, नॉट रिसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर। सेकेंड प्रोसेस है 2 to 3, जहाँ पे हम लोग होता है कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन प्रोसेस होता है, आइदर इन अ कंबसन चैम्बर और इन अ हीट एक्सचेंजर। अगर बात करें ओपन साइकिल है तो कंबसन चैम्बर में कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन होगा, अगर वही क्लोज साइकिल है तो हीट एक्सचेंजर में कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन होगा। प्रोसेस 3 to 4 की बात करें, जो कि टरबाइन में होता है, प्रोसेस 3 to 4 रिवर्सिबल एडियाबैटिक एक्सपेंशन प्रोसेस है। ये क्या है, रिवर्सिबल एडियाबैटिक एक्सपेंशन ऑफ हाई इंथैल्पी गैस फ्रॉम हायर प्रेशर टू लोअर प्रेशर इन टरबाइन। ये प्रोसेस कहाँ तक अकर करता है, 3 to 4, ये अकर करता है हमारा टरबाइन में। रिवर्स ये प्रोसेस होता है रिवर्सिबल एडियाबैटिक एक्सपेंशन प्रोसेस। यहाँ पे होता है हाई इंथैल्पी गैस फ्रॉम हाई प्रेशर टू लो प्रेशर पे आती है, जहाँ पे उसका एक्सपेंशन होता है, जहाँ पे हमें वर्क मिलता है। एंड प्रोसेस 4 to 1 जो है वो होता है कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन प्रोसेस, आइदर डायरेक्टली टू द एटमॉस्फियर और इन ए इंटर कूलर। अगर ओपन साइकिल है तो डायरेक्टली हम एटमॉस्फियर में जो है कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन हो जाता है, अगर वही क्लोज साइकिल है तो इंटर कूलर में कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन होता है। तो ये कंप्लीट यहाँ तक। अब बात आइए ये ब्रेटन साइकिल, देखिए अगर उसका हम पीवी डायग्राम बनाएंगे तो कैसे बनेगा। सबसे पहले 1 से 2, ये हो गया कांस्टेंट प्रेशर हीट, ये पीवी डायग्राम है। ये हो गया 1 से 2, ये है कांस्टेंट प्रेशर हीट, ये हो गया आइसेंट्रॉपिक। 1 से 2 क्या है, आइसेंट्रॉपिक कंप्रेशन इन द कंप्रेशर, रिवर्सिबल एडियाबैटिक कंप्रेशन इन द कंप्रेशर 1 से 2। ये हो गया रिवर्सिबल एडियाबैटिक कंप्रेशन ऑफ एयर फ्रॉम लोअर प्रेशर टू हाई प्रेशर इन द कंप्रेशन। एंड प्रोसेस 2 to 3, प्रोसेस 2 to 3 क्या हो गया, ये हो गया कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस, वन सेकेंड थोड़ा एक्सपोज आ जाने दीजिए। प्रोसेस 2 to 3 हो गया ये कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन इन द कंबशन चैम्बर। तो ये हो गया टू प्रोसेस 2 to 3 कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन। देखिए प्रेशर कांस्टेंट है, तो प्रेशर कांस्टेंट है, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन, वॉल्यूम इंक्रीज होगा क्योंकि कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन है। तो ऐसे सोचिए अगर आप पी वी इज इक्वल टू एम आर टी, ये प्रेशर कांस्टेंट है तो टेम्परेचर हीट एडिशन होगा, तो टेम्परेचर बढ़ेगा तो वॉल्यूम बढ़ेगा। तो ये हो गया कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन।
ये हो गया कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन। उसके बाद 3 to 4 ये प्रोसेस कहाँ होगा, टरबाइन में होगा। ये हो गया रिवर्सिबल एडियाबेटिक आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन ऑफ हाई इंथैल्पी गैस फ्रॉम हाई प्रेशर टू लोअर प्रेशर, इसका होगा आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन होगा। फिर 4 to 1 होगा क्या, कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन। हीट रिजेक्शन होने का देखिए, अगर बात करें पी वी इज इक्वल टू एम आर टी अगर लगाएं, क्योंकि एयर है तो टेम्परेचर घटेगा, हीट रिजेक्शन होगा, प्रेशर कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है तो वॉल्यूम भी घटेगा। तो ये हो जाएगा 4 to 1, कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन प्रोसेस हो गया ये। उसके बाद यही साइकिल चलती रहते, ये प्रोसेस या तो होगा डायरेक्टली, अगर ओपन साइकिल है, ब्रेटन साइकिल है, तो डायरेक्टली एटमॉस्फेयर में एयर को डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, और अगर ये क्लोज साइकिल है तो फिर ये, अगर ये क्लोज साइकिल है तो ये फिर इंटरकूलर में कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन होगा। अगर यही बात करें हम टीएस डायग्राम की, तो ये टीएस डायग्राम ऐसे बन जाएगा, यहाँ से ये हो जाएगा कांस्टेंट प्रेशर आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन 1 से 2 प्रोसेस कौन सा होगा, ये कंप्रेशन में होगा, तो ये होगा रिवर्सिबल एडियाबेटिक कंप्रेशन ऑफ एयर फ्रॉम लोअर प्रेशर टू हाई प्रेशर, जहाँ पे प्रेशर और टेम्परेचर दोनों इंक्रीज करेगा इसका। फिर उसके बाद हो जाएगा कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन प्रोसेस इन द कम्बशन चैम्बर इन केस ऑफ ओपन साइकिल एंड क्लोज साइकिल, इसमें हीट एक्सचेंजर में कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन होगा। उसके बाद ये हो जाएगा प्रोसेस 3 to 4 का होगा कहाँ पे, टरबाइन में, ये होगा हाई, जहाँ पे हाई इंथैल्पी हाई प्रेशर गैस का एक्सपेंशन होगा टू लो प्रेशर लो इंथैल्पी में, तो आइसेंट्रोपिक ये हो जाएगा, आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन ऑफ एयर हो जाएगा जहाँ पे हमको वर्क मिलेगा। उसके बाद प्रोसेस 4 to 1 होगा, जो कि अगर ओपन साइकिल है तो डायरेक्टली एटमॉस्फेयर में कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन हो जाएगा, नहीं तो ये इंटरकूलर में होगा कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन प्रोसेस 4 to 1, ये कांस्टेंट प्रेशर हो जाएगा। तो ये हो गया। अच्छा, अब अगला टॉपिक है एडवांटेज, एडवांटेज ऑफ क्लोज साइकिल एंड एडवांटेज ऑफ क्लोज साइकिल। एडवांटेज क्या है क्लोज साइकिल का, क्लोज साइकिल के केस में हमको मिलती है बेटर थर्मल इफिशियंसी बिटवीन द सेम मैक्सिमम एंड मिनिमम टेम्परेचर। जो थर्मल इफिशियंसी मिलती है क्लोज साइकिल के केस में वो बेटर मिलती है। और ये दूसरा एडवांटेज क्या है, इट कैन वर्क बिलो एटमॉस्फेरिक प्रेशर। क्लोज साइकिल के केस में हम लोग बिलो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जा सकते हैं, क्योंकि कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन जो हो रहा है वो हीट एक्सचेंजर में हो रहा है, तो वहाँ पे हम लोग इट, ये साइकिल जो है इट कैन वर्क बिलो एटमॉस्फेरिक प्रेशर। और इसमें इन केस में क्या होता है कि दोनों ही प्रोसेस कहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे हीट एक्सचेंजर में हीट एडिशन हो रहा है, यानी कि एक फ्यूल का कम्बशन हो रहा है और हीट एक्सचेंजर के थ्रू हीट का यहाँ ट्रांसफर हो रहा है, हाँ, और यहाँ पे हीट रिजेक्शन जो हो रहा है वो भी हीट एक्सचेंजर के थ्रू हो रहा है इंटरकूलर के थ्रू। तो इसमें एनी लोअर ग्रेड फ्यूल कैन बी यूज्ड बिकॉज ऑफ वर्किंग सब्सटेंसेस नॉट मिक्स विद द फ्यूल। इन केस ऑफ ओपन साइकिल जो कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन होता है वो कहाँ पे होता है, कंबशन चैम्बर में होता है, जहाँ पे जो है फ्यूल जो है वो एयर के साथ मिक्स होके जाती है। लेकिन इन केस ऑफ क्लोज्ड साइकिल, क्लोज्ड ब्रेटन साइकिल जो है कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन इज विद द हेल्प ऑफ हीट एक्सचेंजर, वेयर वर्किंग सब्सटेंस जो है, जो कोई वर्किंग फ्यूल है वो एयर के साथ मिक्स नहीं होती है। तो दैट्स वाई एनी लोअर ग्रेड फ्यूल कैन बी यूज बिकॉज वर्किंग सब्सटेंस, बिकॉज वर्किंग सब्सटेंस इज नॉट मिक्स विद द फ्यूल। यहाँ पे एयर जो है वो फ्यूल के साथ मिक्स नहीं होती है क्लोज साइकिल में, और जिसके का अगर मिक्स नहीं होती है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, नो प्रॉब्लम ऑफ ब्लेड इरोजन, क्योंकि ब्लेड इरोजन की प्रॉब्लम होगा कम्बशन अगर फ्यूल के साथ, तो फ्यूल जो है वो एयर के साथ मिक्स हो जाएगी कंबशन के बाद, तो वो ब्लेड इरोजन का प्रॉब्लम करेगा, तो वो क्लोज साइकिल में ब्लेड इरोजन की भी प्रॉब्लम नहीं होती है। और क्लोज साइकिल के केस में हम लोग बेटर वर्किंग सब्सटेंस यूज कर सकते हैं, क्योंकि सेम वर्किंग सब्सटेंस जो है वो रिसर्कुलेट होती है साइकिल में, तो हम वहाँ पे एक बेटर वर्किंग सब्सटेंस लाइक हीलियम, आर्गन एक्सेट्रा यूज कर सकते हैं, जिससे हमें अच्छी थर्मल इफिशियंसी मिलेगी। तो हम बात करें एडवांटेज की, तो एडवांटेज सेम मैक्सिमम टेम्परेचर और मिनिमम टेम्परेचर के बीच में
जो है इसकी थर्मल इफिशियंसी अच्छी होगी, इसको बिलो एटमॉस्फेरिक प्रेशर वर्क कर सकते हो, क्योंकि हम क्लोज साइकिल के केस में डायरेक्टली जो हीट रिजेक्शन प्रोसेस हो रहा है, फोर्थ प्रोसेस 4-1, वो डायरेक्टली एटमॉस्फेयर में नहीं हो रहा है, वो विद द हेल्प ऑफ इंटर कूलर हो रहा है, तो हम इसको इट कैन वर्क बिलो एटमॉस्फेरिक प्रेशर। और यहाँ पे जो हीट एडिशन प्रोसेस हो रहा है वो विद द हेल्प ऑफ हीट एक्सचेंजर हो रहा है, सो वी कैन यूज अ लोअर ग्रेड फ्यूल एज ए वर्किंग फ्यूल सब्सटेंस। और क्योंकि वर्किंग फ्यूल जो है वो एयर के साथ मिक्स नहीं हो रहा है, तो नो सच प्रॉब्लम ऑफ ब्लेड इरोजन, तो ब्लेड इरोजन की भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और सेम फ्यूल जो है वो साइकिल में रिसर्कुलेट हो रहा है, तो हम वी कैन यूज ए बेटर वर्किंग फ्यूल लाइक हीलियम, आर्गन एक्सेट्रा वी कैन यूज। अगर बात करें डिसएडवांटेज की बात करें, तो साइकिल में एक नया कंपोनेंट ऐड हो गया, इंटरकूलर। पहले तीन कंपोनेंट था, टरबाइन, कंबशन चैम्बर, कंप्रेसर, अब क्या हो गया, चार कंपोनेंट हो गया, टरबाइन, हीट एक्सचेंजर, कंप्रेसर, इंटरकूलर। तो साइकिल क्या हो गया, कॉम्प्लिकेटेड हो गया, कॉस्टली हो गया, बल्की हो गया। अब यहाँ पे हमको अगर इसको एटमॉस्फेरिक प्रेशर से नीचे वर्क कराना है, तो हमको एब्सोल्यूट पूरा लीक प्रूफिंग करनी पड़ेगी बिलो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जो कि बहुत ही डिफिकल्ट है। बिकॉज ऑफ बींग बल्की, दे कैन नॉट बी यूज फॉर एयरक्राफ्ट एप्लीकेशन, ये एयरक्राफ्ट एप्लीकेशन में नहीं यूज किया जा सकते, क्योंकि ये बल्की हो गया है। इसलिए ओपन साइकिल जो है वही 98% जो केसेस में हम ओपन साइकिल ही यूज करते हैं एयरक्राफ्ट के केस में, बिकॉज ऑफ लेस वेट, मेन चीज है लेस वेट, इसी लेस वेट की वजह से हम इसको यूज करते हैं एयरक्राफ्ट में। तो याद रखिए कि डिसएडवांटेज आप अगर बात करें क्लोज साइकिल का, तो एक कंपोनेंट ऐड हो जाता है जिससे साइकिल जो हो गया वो कॉम्प्लिकेटेड हो गया, और अगर हमको इसको बिलो एटमॉस्फेरिक प्रेशर वर्क कराना है तो एब्सोल्यूट लीक प्रूफिंग करनी पड़ेगी, जो कि बहुत डिफिकल्ट है, एंड इसमें एक कंपोनेंट ऐड हो जा रहा है जिससे ये बल्की हो जा रहा है। हीट एक्सचेंजर ऐड कर देने पे क्या हो गया, उसके लिए फिर हमको हीट एक्सचेंजर में एयर से हीट एक्सचेंज करने के लिए हमको कूलिंग वाटर चाहिए, तो कूलिंग वाटर आने लगे तो पूरा बल्की हो जाता है सिस्टम, सिस्टम कॉम्प्लिकेट से ही बढ़ जाएगा। लेकिन ओपन साइकिल में क्या होता है, डायरेक्टली एटमॉस्फेयर में छोड़ देता है, तो पूरा कूलिंग वाटर की रिक्वायरमेंट, हीट एक्सचेंजर की रिक्वायरमेंट, इंटरकूलर